मैं तुम्हें दिन की सबसे अच्छी कहानी दिखाने वाला हूँ। जंगल के सबसे स्मार्ट कबूतर से मिलो। तैयार हो? चलो उड़ते हैं इसमें। ये लो। एक बार की बात है, एक प्यासा कबूतर जंगल में पानी ढूंढते हुए उड़ रहा था। आखिर में उसे एक घड़ा दिखा, लेकिन पानी इतना नीचे था कि उसकी चोंच नहीं पहुंच पा रही थी। क्या उसने हार मान ली? नहीं। उसने छोटे छोटे पत्थर उठाए और उन्हें घड़े में गिराया। हर पत्थर के साथ पानी ऊपर और ऊपर आता गया। जल्द ही कबूतर ने खुशी खुशी पानी पिया और भरकर और गर्व से उड़ गया। सीख क्या है? स्मार्ट सोच और सब्र से तुम कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो। और ऐसी शानदार कहानियों के लिए सब्सक्राइब करना मत भूलना।